दोस्तों देखो, ट्रांसमिशन का ये बना रहा हूँ, आर्मर काट रहा हूँ। इसके बाद गलैंड उठाऊंगा, इसमें उठा के पूरा रेडी करूँगा। रेडी करके ओके करूँगा दोस्तों। इसके बाद तोड़ूंगा। देखो दोस्तों, अरे साहब तोड़ रेडी करूँगा। मिलेगा? अरे वहाँ गाड़ पड़ जा रही है, पूरा हाथवा धीका हुआ। देखो दोस्तों, गर्म हो रहा है। गर्म में उठाने में हाथवा से छुआ नहीं जा रहा है, पूरा धीका रहता है दिनों में। लोहा वहाँ और क्या है।